जो मेजर सर्विस हुई थी राइट पजेरो की, उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो ये है हमारी गाड़ी। क्विकली लेट्स स्टार्ट। देखते हैं आज मैं क्या क्या कवर कर पाऊँगा। मैं सोचूंगा कि डायरेक्टली मैक्स टू मैक्स जितनी भी अकरेंस हुई है, प्राइसिंग कितना लगा, क्या खर्च हुआ, क्या प्रॉब्लम हुआ था राइट, तो वो सब दिखाने का कोशिश करूँगा। तो गाइज बिफोर मेकिंग दिस वीडियो राइट, मुझे हल्का कुछ पजेरो में कुछ बेल्ट साउंड अभी जो मैंने आपको सैंपल दिखाया ना वीडियो में, वैसे कुछ आवाज़ आ रही है। ये अभी हमें चेक करना है कि ये आवाज़ किस चीज़ की हो सकती है। आई क्विकली शो यू दी साउंड। ओके, जस्ट ट्राई टू फिगर आउट अगर आपको पता चल रहा है किस चीज़ की साउंड है ये तो। Guys, I'll just try to show. So guys, अभी I just drove 100 meters, है ना, मतलब जस्ट अपार्टमेंट के बाहर आया हूँ। मैंने बस बाहर आवाज़ चेक कर रहा हूँ, बट आवाज़ मुझे अभी वो सुनाई दे नहीं रही है। मैं बस थोड़ा आगे जा रहा हूँ जस्ट टू चेक कि आइडलिंग में थोड़ी देर बाद वो आवाज़ आती है कि नहीं। तो लेट्स सी, है ना। ये आवाज़ बेसिकली 2 वीक्स बैक पहले भी आ रही थी, है ना, जिसमें कि जब मैंने सर्विस वालों को फिर वो दिखाया था तो पता चला था कि ड्राइवर बेल्ट जो होता है ना, तो वो समहाउ वो निकल गया था बाहर राइट। तो अभी मुझे सिमिलर साउंड ही लग रही है, बट देखते हैं। आई मीन अभी वैसा तो अंदर कैबिन के अंदर तो वैसा कुछ आवाज़ मुझे आ नहीं रहा है। अब अभी बाहर जाके भी देखा था तो वहाँ पे भी आई कुड नॉट फील दैट, बट या लेट्स जस्ट सी, यू नो। नॉट श्योर इफ वो ड्राइवर बेल्ट का ही फिर से इशू है या कुछ और है, बट देखते हैं। अभी थोड़ी देर आगे जस्ट मैं बस हीट होने का थोड़ा वेट कर रहा हूँ राइट। मे बी सम 300-400 मीटर्स लेट्स गो, है ना, एंड देन लेट्स मे बी सी कि क्या है ना। बाहर से भी कुछ खास आवाज आ नहीं रही है वैसे। लेट्स सी, बस यहाँ पे ही मैं रोकता हूँ गाड़ी को। या तो थोड़ी देर और दूर जाके आते हैं। जस्ट गिव मी अ मिनट। बस बाहर निकल के देखता हूँ आवाज आ रही है या नहीं। जस्ट चेक इट। हल्की सी आवाज है, हल्की आवाज़ लग रही है मुझे अभी भी। ये हम देखते हैं। मे बी मैं कल एक बार सर्विस सेंटर वालों को दिखाऊंगा, गाड़ी लेके जाऊंगा तो वहाँ पे मैं भी दिखा के पूछता हूँ व्हाट इज़ इट, बट हल्की आवाज़ लग रही है मुझे अभी भी। अगर आपको आवाज़ आ रही हो तो सो गाइस, मुझे जहाँ तक लग रहा है ना, दिस इज अगेन वो ड्राइवर बेल्ट का ही इशू लग रहा है, बट अगेन आई एम नॉट वेरी श्योर कि ड्राइवर बेल्ट का ही है। ये तो कल मे बी कल में भी जब मैं ये सर्विस स्टेशन लेके जाऊंगा ना, तो यहाँ पे बेसिकली बैंगलोर में
एक बोमनल्ली करके एक जगह का नाम है, वहाँ पे ही इनकी ऑफिशियल जो रिकग्नाइज सर्विस सेंटर है, राइट, जिसको SVR मोटर्स करके भी बोलते हैं, है ना। तो वहाँ पे ही ले जाना है। कल के लिए अपॉइंटमेंट बुक हो चुकी है, तो वहाँ पे जाने के बाद ही कल पता चलेगा कि ड्राइवर बेल्ट का इशू है या कुछ और है, राइट। बट लुक्स टू बी सम बेल्ट इशू, है ना। आवाज़ ऐसा है ना कि जैसे कुछ कैसे अगर कोई रैपर वगैरह कुछ फंस जाता है ना, मतलब कि कोई भी जब टायर में कैसे कुछ अगर फंस जाता है ना, जैसे मिल्क का पैकेट हुआ या प्लास्टिक कवर हुआ, राइट, तो वैसे कैसे आवाज़ आता है, दैट फट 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 टाइप्स, राइट। तो आवाज़ कुछ वैसा ही आ रहा है। तो दैट इज़ वाई जब लास्ट टाइम ड्राइवर बेल्ट का कुछ इशू हुआ था तो सिमिलर लेन्स में ही आवाज़ आ रही थी, राइट। तो इसीलिए आई एम अज्यूमिंग इट इज़ ड्राइवर बेल्ट इशू, है ना। अब ये बेल्ट क्यों उतर गया, लास्ट टाइम जब मैंने बात किया था तो दे टोल्ड कि इट माइट बी क्योंकि इसकी ड्राइवर बेल्ट चेंज हुई है, राइट। तो हो सकता है कि सिंस वो बेल्ट नई हो, अभी तक प्रॉपर वो बैठी नहीं होगी, है ना, थोड़ा लूज कॉन्ट्रैक्ट या एक्सपैंड की होगी, है ना। तो दैट माइट बी अ रीज़न, बट अगेन दिस इज जस्ट अ गेस, है ना। एक्चुअल में क्या है नहीं है वो वहाँ पे जाके ही पता चलेगा। तो कल बेसिकली हम प्लान कर रहे हैं, अभी तो एक नॉर्मल जो वैल्यूएशन करना था हमने कर लिया। व्हीकल में ड्राइविंग करने में कोई इशू है नहीं, राइट। आई मीन इट्स नॉर्मल, बट हाउएवर आई एम नॉट पुलिंग इट, है ना, मतलब ज़्यादा खींच नहीं रहा हूँ गाड़ी, ड्राइविंग इट टू द बेस्ट, या सॉफ्टली, क्योंकि पहले पता चल जाए कि क्या हो सकती है इशू, राइट, पॉसिबल इश्यूज, एंड देन मे बी हम वी कैन टेक इट, है ना, फर्दर। तो अभी तो फिलहाल हम घर लौट रहे हैं, एक छोटी सी जस्ट वैलिडेट इवैल्यूएट करके। मैंने एक्चुअली ये साउंड पता है कैसे, आई थिंक 2 days बैक मैं एक ऑफरिंग के लिए गया था, है ना। तो वहाँ पे जब तक वापस आया तब तक ये कुछ इशू नहीं थी। उसके बाद 4 days या 5 days के बाद मैंने गाड़ी बेसिकली ऑन की, है ना, मतलब एक 4-5 दिन के बाद बेसिकली गाड़ी मैंने ऑन की है, और तब मुझे आइडलिंग में आवाज़ आ रही थी, है ना। वाइल ड्राइविंग द व्हीकल ऑल्सो आवाज़ बहुत ही कम है, बट आवाज़ है बट बहुत कम है। बट आइडलिंग में हो सकता है मे बी हमने पार्किंग में खड़ी होती है तो आवाज़ आई हो ज़्यादा, है ना, दैट माइट बी अ केस। बट स्ट्रॉन्ग गेस ये है कि इट माइट बी द सेम ड्राइवर बेल्ट इशू ओनली, है ना, जहाँ तक मुझे लग रहा है। बट नेदरलेस कल व्हेन वी गो टू द SVR मोटर्स, राइट, पता चलेगा दैट व्हाट इज़ द एक्चुअल इशू, राइट। अपार्टमेंट के अंदर भी यार बच्चे एकदम टर्निंग ब्लाइंड स्पॉट्स पे ही साइकिल चलाते हैं यार यहाँ पे। तो प्लस यहाँ बैंगलोर में मौसम भी काफ़ी ख़राब है। आई मीन एवरी सेकेंड डे, इनफैक्ट एवरी डे यहाँ पे 2-3 बार तो बारिश हो ही जाती है। अभी भी देखोगे आप रोड पे पानी है, और ये बस थोड़ा सा ही मतलब बारिश हुई है, एंड इट इज़ हैपनिंग सिंस कपल ऑफ डेज। तो देखते हैं यार बारिश कब ख़त्म होती है। बैंगलोर का वेदर ऐसा है कि आपको सेम डे में ही सनलाइट समर विंटर रेनी सब कुछ मिल जाती है ना। थोड़ा यूनिक वेदर है बट गुड। आई मीन इन टर्म्स ऑफ वेदर इट इज़ गुड, दैट इज़ व्हाई पीपल प्रेफर, है ना, टू स्टे इन बैंगलोर। वेदर काफ़ी अच्छा होता है यहाँ का। थोड़ा कूल गाइज। तो मे बी कल या परसों में आई विल हैव वन मोर वीडियो, है ना, डिटेल वीडियो क्रिएटेड कि भाई ये आवाज़ क्यों आ रही थी। देखते हैं what would be the possible reasons for that, है ना। जब वो सर्विस सेंटर जाएंगे तभी पता चलने वाली है रीज़न क्या हो सकती है, राइट। सो साइनिंग दिस वीडियो हियर इटसेल्फ, या लेट्स क्लोज दिस हियर। अभी कल जाएंगे जब सर्विस सेंटर तो पता चलेगा व्हाट इज द एक्चुअल रीज़न। या टिल देन टेक केयर, गुड बाय।